स्वागत है जय घर नए वीडियो के अंदर। तो कैसे आप सब अच्छे होंगे। तो कल भाई अपने ट्रैक्टर की टंकी साफ़ की, करीबन उसमें 1 से 1.5 घंटा लग ही गया और उसमें काफ़ी वक्त का काम था, बाकी जल्दी ही निपटा दिए। मतलब 1-1.5 घंटा का करीबन काम था, उसमें 20-35 मिनट लगने दी, उससे ज़्यादा नहीं, और जल्दी निपट गया। पिछले पार्ट में वीडियो अपलोड कर चुके हैं यूट्यूब पे, और दूसरा पार्ट भी हम जल्द यूट्यूब पर अपलोड कर देंगे। तब तक के लिए बाय, सी यू। नहीं गिरेगा। पकड़ फिर बासर कटे लेके रहे नहीं। तेल जा रहा, गिर रहा ना गिर रहा यार, गिर रहा। ये लाइट को सेट कर देना है वहाँ पे, मतलब नाइट में कुछ जनाता नहीं है। ओ ओके हो गया तेरे को।